तो भाई सीन कुछ ये था कि जब हम लोग दिल्ली से वापस लौटे तो गाड़ी में काफ़ी चीज़ें ख़राब हो गई थी। जैसे आपने देखा तो वहाँ चेन पॉकेट अपने को बदलवाना पड़ा था, मोबिल बदलवाना पड़ा था। तो अब यहाँ पे कराते हैं गाड़ी की सर्विस। तो हम लोग आ चुके हैं शुक्ला ऑटो सर्विस, जो कि सनी भाई का है अपने बछरावा में। तो अगर आप बछरावा के हो, रायबरेली के हो, तो गाड़ी सर्विस यहीं पे कराओ। मैं तो यहीं पे कराता हूँ। तो शुरू करते हैं बाकी सर्विस। गाड़ी धुल चुकी है और अब बाकी का काम शुरू करते हैं। मोबिल तो चेंज करना नहीं पड़ेगा, मोबिल ठीक है ना। और चेंज पॉकेट ये ओरिजिनल था कि लोकल डाली ने? लेकिन ठीक है। तो बस ठीक है, फिर इतना और बहुत है। तो क्या क्या होगा अभी, क्या क्या होगा? अरे सर्विस भैया बोलेगी दोनों, हाँ, तो चैन उतरेगी। गाड़ी का साउंड बदल गया है यार, लेकिन पूरा गाड़ी का साउंड पूरा बदल गया है। कर दो फिर बढ़िया सा साउंड, और क्या। तो चलो ठीक है, अब फिर यूट्यूब पे देखना अपनी वीडियो, और क्या है ना। ठीक राज, यार इनको बदलवाना है ये पूरा, कोई बढ़िया सा बताओ। 15,994 के ऊपर सर्विस हो रही है। क्या हुआ चेन में? चेन में क्या हो गया? अच्छा, धुलनी पड़ेगी। बताते जाओ यार, क्योंकि इतनी लंबी ट्रिप के बाद पहली बार इतनी बढ़िया सर्विस। सर्विस सेंटर में यार सर्विस नहीं करते, वहाँ पता है क्या क्या करते हैं? केवल टायर खोल दिया, तुम्हारा फिल्टर साफ़ कर दिया, चेन टाइट कर दी, बस गाड़ी दे दी। इससे ज़्यादा कोई काम नहीं करेंगे। मोबिल डाल रहे हैं। हाँ, मोबिल डाल दिया। वो भी मोबिल सामने नहीं डालते हैं। हाँ। बोलो तो सामने डालेंगे, वरना अंदर ही अंदर डाल दे। पता नहीं डालते हैं कि नहीं डालते हैं। तो मोबिल चेंज कर रही हो? मोबिल नहीं चेंज कराएंगे, मोबिल तो ठीक है ना। तो काहे बिल फाड़ रहे हो, गरीबी वैसे भी चल रही है। फिल्टर गड़बड़ है जी। तुम बताते जाओ क्या क्या कर रहे हो। ब्रेक व्रेक सारा काम होगा मतलब है बाकायदा, तो मज़ा आ जाएगी पहले जैसी। यार हैंडल ग्रिप देख लेना थोड़ा बढ़िया, कोई देखना जो मजबूत चले। रबड़ रबड़ वाला ना डालना यार। टायर तो ठीक है ना अभी? फोन का देख लेना यार। दिल्ली तक चलेगा, सर्विस हो गई, सर्विस हो गई। हाँ, दिल्ली तक गए, सर्विस तो हो गई। मेरी चेन पॉकेट और इंजन ऑयल वहीं ख़त्म हो गया था, दिल्ली में ही ख़त्म हो गया था। और बताओ राज, क्या चल रहा? तो राज तुम तेल नहीं निकाल पाते हो ना? तेल नहीं निकाल पाते हो ना? कहाँ निकाल पाए यार? गाड़ी से तेल निकाल लिए रहो, कहाँ निकाल पाए रहो? तो वही देखो, बछरावा में आपको कहीं सर्विस करानी है तो मुझे नहीं लगता शुक्ला ऑटो पार्ट से कहीं अच्छी सर्विस मिलेगी, क्योंकि सर्विस चार्ज पूरे बछरावा में 100 रुपये हमको लगता है। यहीं पे केवल एक चार्ज है 100 रुपये, बाकी सर्विस चार्ज कहीं इतना कम नहीं होगा पूरे बछरावा में, मैं बोल रहा हूँ। तो अगर आप बछरावा के रहने वाले हो, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, यहीं पर गाड़ी सर्विस कराइएगा। और सीन काफ़ी गड़बड़ा गए थे तभी मुझे सर्विस करानी पड़ रही, क्योंकि 15,000 कुछ किलोमीटर चल चुकी गाड़ी, जैसे कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया है। अब यहाँ से मज़े लीजिए गाड़ी का बनने का, और उसके बाद अब यहाँ से गाड़ी थोड़ी टाइम लैप्स लगाते हैं, जल्दी से थोड़ा गाड़ी सर्विस कराते हैं, और फिर देखते हैं क्या कैसे कितना बिल बनता है।
ट्यूनिंग व्यूनिंग मिला लेना यार गाड़ी की। हाँ हाँ मिला और ये है भैया अपने दुकान मालिक। भैया दिल्ली के बाद यही मैटर है, पूरी सर्विस करानी है यार। तो भैया वही तो करा रहे साहेब, वही तो करा रहे हैं, शुक्ला ऑटो पार्ट्स। दिल्ली के बाद अब पहली सर्विस तुम्हारे कहाँ हो रही है। और कैसा हाल भाई? एकदम फर्स्ट क्लास भैया। तो यही है भैया, बछराओं में पहचानते तो होंगे, बछराओं के तो सभी लोग तुमको पहचानते होंगे। तो पहचानते हैं है ना? तो शुक्ला जी गाड़ी धुलवा के लाए लेकिन मजा नहीं आई। तो धुलवाई गलत जगह करवा दिए ना। 30 रुपया लीन बता रहे हैं। तो फिर सस्ता करवा दिए, 40 देते तो अच्छा धो के देते हैं। अब देखो करा दिया जाए पूरा। भैया तगड़ी वाली तुम वायरल हो जाइए पूरे बछराओं में। क्यों भैया? बस मार दो यार, अच्छी सर्विस। सर्विस चार्ज कितना अच्छा, ये तो बताया नहीं तुमने। है कितना है सर्विस चार्ज? 100 रुपये। यार सही बताओ, 100 रुपये। एक्सप्रेस वे से 150 रुपया चार्ज, 150 का है। 350 रुपये उन्होंने चार्ज लिया है। हाँ, सही है यार, चार्ज भी तुम्हारा ठीक है। कब से कर रहे हो काम? 3 साल। 3 साल से। और पता है एक चीज़, इसकी रबड़ भी वहाँ चेंज की थी, काफ़ी चूना काटा यार वहाँ पे। वहाँ बहुत बेवकूफ़ बनाई दिल्ली में। आदमी कहता है यूपी वाले बेवकूफ़ बनाते हैं, यहाँ दिल्ली वाले बेवकूफ़ बना दिए। देखो ये होती है सर्विस। एजेंसी में भाई ये सब कोई काम नहीं होता। ये अपने पर्सनल वाले जो तगड़े वाले मिस्त्री होते हैं वही करते हैं भैया, क्योंकि इतने पार्ट्स मैंने कहीं खुलते नहीं देखा। लखनऊ में भी मैं कराता हूँ मेरे घर के आसपास, आलमबाग में, तो भी वहाँ पे इतने पार्ट्स खोल के इतनी सफाई से काम नहीं होता है। जो बात साफ है यार, काम यहीं पे होता है। तो मैं सर्विस हमेशा यहीं पे कराता हूँ। अपाचे की भी मेरी सर्विस यहीं पे होती है। लखनऊ में तो लखनऊ में भी यही तरीके नहीं काम होता है यार। ट्यूनिंग व्यूनिंग मिला लेना यार गाड़ी की। हाँ हाँ मिला और ये है भैया अपने दुकान मालिक। भैया दिल्ली के बाद यही मैटर है, पूरी सर्विस करानी है यार। तो भैया वही तो करा रहे साहेब, वही तो करा रहे हैं, शुक्ला ऑटो पार्ट्स। दिल्ली के बाद अब पहली सर्विस तुम्हारे कहाँ हो रही है। और कैसा हाल भाई? एकदम फर्स्ट क्लास भैया। तो यही है भैया, बछराओं में पहचानते तो होंगे, बछराओं के तो सभी लोग तुमको पहचानते होंगे। तो पहचानते हैं। है ना? तो शुक्ला जी गाड़ी धुलवा के लाए लेकिन मजा नहीं आई। तो धुलवाई गलत जगह करवा दिए ना। 30 रुपया लीन बता रहे हैं। तो फिर सस्ता करवा दिए, 40 देते तो अच्छा धो के देते हैं। अब देखो करा दिया जाए पूरा। नवा है भाई। मोबाइल आ रहे हैं। अच्छा भैया और नवा डाल रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू शुक्ला ऑटो पार्ट्स, ड्राइवली रोड बछराओं, ब्लॉक गेट के सामने। क्या हुआ? शुक्ला जी के हैं, मैंने जिंदगी में पहली बार सर्विस कराई। इतनी अच्छी सर्विस हुई ऑनलाइन 100 रुपये में। 100 रुपये में कहीं सर्विस ही नहीं होती आज के टाइम पे। सही बता मैं चिल्ला के बोलूँगा 100 रुपये सर्विस चार्ज लेता हूँ, ओनली फॉर 100 रुपये, 100 रुपीज़। आप कोई भी गाड़ी लेके आओ, 100 सीसी लेके 125 तक ले आओ।